आज हम जन कल्याण के लिए खांसी के इलाज के बारे में जानकारी देंगे। खांसी की बीमारी में लगातार ज़्यादा खांसते रहने से व्यक्ति की आंतों में दर्द होने लगता है और किसी किसी को तो इतनी भयंकर खांसी आती है कि खांसी की वजह से व्यक्ति की नींद में आँख खुल जाती है। इस खांसी की वजह से व्यक्ति को बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। तो आज हम इस खांसी की समस्या से छुटकारा दिलाने वाला आसान सा घरेलू उपाय बताएंगे, जिससे खांसी की समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है। दोस्तों नमस्कार, सत्य ही है सच की जीत घरेलू नुस्खे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, पुरानी खांसी को ठीक करने वाला घरेलू नुस्खा बताने से पहले आपको एक घरेलू उपाय बताते हैं। इसका प्रयोग जिनको खांसी आती है उन सभी को करना चाहिए। चाहे खांसी पुरानी हो या गला खराब हो, गले में खराश है या गले में टॉन्सिल की वजह से खांसी आ रही है, सूखी खांसी आ रही है या बलगम वाली खांसी आ रही है, किसी भी तरह की खांसी में यह घरेलू उपाय करने से गले का इन्फेक्शन ठीक होकर खांसी की समस्या में आराम मिलता है। इस घरेलू उपाय को करने के लिए गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर गुनगुना होने पर इस नमक के पानी के गरारे करने से खांसी में फ़ायदा होता है। इस घरेलू उपाय को दिन में 2-3 बार अवश्य करना चाहिए। आइए अब पुरानी खांसी को ठीक करने वाला आसान सा घरेलू उपाय जान लेते हैं। खांसी के लिए अमरूद बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है। जिनको खांसी आती है वे अध पके अमरूद को बीच से टुकड़े कर लें और उसमें थोड़ा सेंधा नमक डालकर आग पर भुनें। जब पक जाए तो उस पके अमरूद को चबा चबा कर खाएं। इससे कितनी ही पुरानी खांसी हो ठीक हो जाती है। सप्ताह भर इस घरेलू उपाय का प्रयोग करने से पुरानी खांसी में आराम आ जाता है। इस अमरूद को खाने के 30-40 मिनट तक कुछ भी खाना पीना नहीं है। खांसी को ठीक करने के लिए मेरा पहले भी वीडियो बनाया हुआ है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आपकी सुविधा के अनुसार उस वीडियो में भी खांसी को ठीक करने के बहुत ही आसान से घरेलू नुस्खे बताए गए हैं। उस वीडियो को भी ज़रूर देखें। उम्मीद करता हूँ मेरी आज की जानकारी आपको अच्छी लगेगी। इसी कामना के साथ ईश्वर आपको सुखी और निरोगी रखें। अपना कीमती समय देकर वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हरि ओम तत्सत।